बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एक नई ज़बरदस्ती रेसिपी के साथ आज मैं हाज़िर हुई हूँ। बनाएंगे बहुत ही मज़े की आज की हमारी कढ़ाई बनेगी जो बहुत ही टेस्टी है और आपको इसको बनाने में ज़रूर मज़ा आएगा। टमाटर हैं 1 पाव, 1.5 kg चिकन है, लहसुन है, अनियन है और थोड़ा सा हमारे पास लेमन है जो हम इसमें ऐड करेंगे। चिकन को हमने वॉश करके रख लिया है। कुकिंग ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है। सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से हमने इसमें ऐड कर दिया है। चंद साबुत मसाले जाएंगे इसमें। कड़ी पत्ता है, बादियान के फूल हैं, लौंग है, काली मिर्च है, थोड़ा सा साबुत गरम मसाला वो हम इसमें ऐड करेंगे। थोड़ा सा 1 से 2 मिनट हम इसको भून लेंगे ताकि इसकी अच्छी सी खुशबू आ जाए। ऐड करेंगे इसके साथ ही हम चिकन। इसको हमने फुल फ्राई करना है, गोल्डन कलर आप कह लें। हमने इसको 10 से 15 मिनट तक हमने ऐसे ही कवर करना है। पहले ये पानी छोड़ेगा और उसी पानी में हमने इसकी पकाई करनी है। साथ साथ हम मसाले की तैयारी भी करेंगे जो हमने इसमें बाद में प्रोसीजर में ऐड करना है। तो वीडियो को आपने अंत तक जरूर देखना है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, फीडबैक अपना जरूर देते रहा करें। इसको कवर करेंगे, मीडियम टू लो फ्लेम पे आपने इसको रख देना है। अच्छा सा आपने इसको फ्राई करना है। बाकी मसाले की तैयारी हम साथ साथ आपसे शेयर करेंगे। बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो रहा है। मैंने साथ में ना इसके जिंजर गार्लिक पेस्ट और थोड़ा सा मैंने 3 से 4 चम्मच नींबू का रस वो मैंने ऐड कर दिया था। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे बाकी चीज़ें। ऑनियन थे, प्याज था और टमाटर थे और हरी मिर्चें थी। अच्छा, मैं ये सारी चीज़ें इसमें ऐड कर दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको मिक्स करते हैं और हमने इसमें पानी वगैरह ऐड नहीं करना। ऐसे ही इसको 5 से 6 मिनट के लिए हम इसको सॉफ्ट करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त सा इसमें मसाले ने बिल्कुल सॉफ्ट हो जाना है। स्पाइसेस मैंने अब इसमें ऐड नहीं करनी। 5 से 6 मिनट मैं इसको मज़ीद अभी भूनूंगी ताकि ये अच्छा सा कलर और चिकन में ये ऑब्जर्व हो जाए। जितनी देर तक हमारा चिकन अच्छे से मसाले में मिक्स हो जाएगा उतनी देर तक हम इसके मसालों की मैरिनेशन रेडी कर लें। आधा चम्मच मैंने आधी कोली सॉरी मैंने दही ले लिया। ऐड करेंगे इसमें मिक्स हर्ब हैं, हल्दी है, सूखी मेथी है और थोड़ा सा कढ़ाई गोश्त मसाला है और चिली फ्लेक्स है। अच्छा, इन तमाम चीज़ों को मैं इसमें ही ऐड करूँगी दही में और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और जब हमारे मसाले बिल्कुल रेडी हो जाएंगे, चिकन के बीच ऑब्जर्व हो जाएंगे, तो हम ये सारा मटेरियल दही और मसाले वाला हम इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि कोई गुठली वगैरह इसमें बाकी ना रह जाए। माशाल्लाह जी, आप इसकी लुक चेक करें। मसाला बिल्कुल चिकन में अच्छे से ऑब्जर्व हो गया है। ऐड करेंगे जो हमने मैरिनेट की हुई ग्रेवी है दही और मसाले की, वो इसमें जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन भी वही, मसाले भी वही, हर चीज़ वही होती है, लेकिन अगर हम उसको अच्छे तरीके से और नए नए तरीके से बनाएंगे तो यकीन करें आपके वही मसाले, आपका वही चिकन और आपका वही हाथ का जायका और भी अच्छा और बेहतर हो जाएगा। अभी मैं इसको 10 मिनट तक कवर करके रख दूँगी और बाद में इसमें हम हरा धनिया और हरी मिर्चें लास्ट में मैं इसमें ऐड करूँगी और फिर आप इसका जायका चेक करें और फाइनल टिप्स मैं आपसे एंड में इसकी शेयर करूँगी। अच्छा जी, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप इसकी लुक चेक करें। ग्रीन ग्रीन सी हरी मिर्चें मैंने इसमें ऐड कर दी हैं और ये बिल्कुल रेडी हो गया है। आप इसकी ग्रेवी की लुक चेक करें, बहुत ही यमी और मज़े की है। सबसे लास्ट में मैंने एक कोयला है उसको गर्म कर लिया था और थोड़ा सा हम इस पे ऊपर घी या कुकिंग ऑयल वो ऐड इसमें मैंने कर दिया है और ये धुनी के ऊपर आ गया है। इसको कवर करेंगे 1 मिनट के लिए। अच्छा जी, मैंने कोयले वाली कोली को मैंने स्किप कर दिया है और फाइनली माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त सी रेसिपी आज बिल्कुल रेडी है। उम्मीद है ये मज़ेदार सी चिकन की रेसिपी आपको पसंद आएगी, तो ज़रूर ट्राई करें, फीडबैक अपना ज़रूर दें। इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर होंगे। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।